Hello friends, welcome to Anurag's Pharma Study. In this video, we will discuss about falling film evaporator. Now, evaporation is nothing but the vaporization of a large quantity of solution to get concentrated product. And evaporators are the equipments which are used to perform evaporation in pharmaceutical industries. In last videos, we have discussed about pan evaporator, multiple effect evaporator, and economy of multiple effect evaporator. And in this video, we will discuss about falling film evaporator. Now, what is falling film evaporator? What is the construction of falling film evaporator? Principle, its working, advantages, disadvantages, and applications of falling film evaporator we will discuss in this video. And again, one important thing is which type of questions are always asked in exam. So this will covered in this video. But before going to start, please subscribe my channel and share it. Now the question is falling film evaporator. अभी ये falling film evaporator क्या है? तो this is one of the equipment which is used to concentrate solutions. And specially this falling film evaporator is used for heat sensitive components. Now this falling film evaporator is a special type of heat exchanger. अभी heat exchanger क्या है? तो heat exchangers are also the equipments which are used in pharmaceutical industries for transfer of heat from steam to liquid, from gas to liquid. So such devices are called as a heat exchanger. In this falling film evaporator, there is a creation of film. Yahan pe film formation hogi, and that film runs downward, means falling. और इसी वजह से इस इवेपरेटर को हम कहते हैं फॉलिंग फिल्म इवेपरेटर. और एक बात, दिस इवेपरेटर हैविंग कंस्ट्रक्शन इन सच अ वे दैट इवन लिक्विड डिस्ट्रीब्यूशन फॉर ऑल ट्यूब्स अलोंग विद द सॉल्यूशन फॉल्स. तो यहाँ पे लिक्विड जो है वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होगा. एंड दिस इज द एडवांटेज ऑफ दिस फॉलिंग फिल्म इवेपरेटर. Now, construction of falling film evaporator. It having basically two configuration. One is horizontal tube configuration and second one is vertical tube configuration. But mostly common design is horizontal tube evaporator, which is used in pharmaceutical industries. Yahan pe a diagram hai, that is falling film evaporator. This evaporator consists of two main components. One is the heat exchanger and second one is the cyclone separator. ठीक है, और कुछ inlets है और कुछ outlets है. तो one by one हम ये inlets and outlets देखेंगे. So here is the steam inlet, जहाँ से हम steam introduced करेंगे as a heating media. This is the vapor outlet. Vapor outlet in cyclone separator, and this is the product outlet. Now cyclone separator kya hai? Cyclone separator is a one equipment which is used in pharmaceutical industries for the separation of gases and liquids. Gases and liquids ko ek dusre se separate karne ka jo important kaam hai, ye cyclone separator karta hai. To yahan pe अटैच किया है फॉर द सेपरेशन ऑफ कॉन्सेंट्रेटेड प्रोडक्ट एंड वेपर्स. उसके बाद दिस इज द फीड इनलेट प्रोवाइडेड इन इट एक्सचेंजर एट द टॉप एंड दिस इज द कंडेंसेट आउटलेट विच इज प्रोवाइडेड फॉर द रिमूवल ऑफ कंडेंसेट स्टीम कंडेंसेट. सो दिस इज द कंस्ट्रक्शन ऑफ फॉलिंग फिल्म इवेपरेटर. नाउ प्रिंसिपल, ये कौन से प्रिंसिपल पे वर्क करता है? जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है, दिस इज़ अ फॉलिंग फिल्म इवेपरेटर.
पहले उस पे फिल्म फॉर्म होगी एंड दैट फिल्म इज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड एंड रन्स डाउनवर्ड, मीन्स फॉल होगी, नीचे की तरफ आएगी, और इसीलिए हम उसको बोलते हैं फॉलिंग फिल्म इवेपोरेटर। तो अब इसका प्रिंसिपल क्या है? सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी इंट्रोड्यूस्ड फीड फ्रॉम द टॉप ऑफ द इवेपोरेटर। हम टॉप से फीड इंट्रोड्यूस्ड करेंगे इन दिस इवेपोरेटर एंड देन दैट फीड इज फॉलिंग टूवर्ड्स द बॉटम। ये जो लिक्विड है ये फिल्म के फॉर्म में नीचे तक रन करेगा, नीचे तक वो आएगा। व्हेन इट रन्स फ्रॉम टॉप टू बॉटम, सो दिस इज़ द जर्नी ऑफ लिक्विड। ये क्या है? उसकी जर्नी है। एंड ड्यूरिंग दिस जर्नी दिस लिक्विड गेट हीटेड ड्यू टू द हीट ऑफ स्टीम। सो यहाँ पे स्टीम अपनी हीट लिक्विड को देगी तो लिक्विड का टेम्परेचर बढ़ेगा। एंड व्हेन द टेम्परेचर ऑफ लिक्विड गेट इंक्रीज्ड ऑटोमेटिकली इट विल स्टार्ट टू बॉइल एंड कन्वर्टेड इनटू इट्स वेपर फॉर्म। एंड दिस वेपर्स एंड कॉन्सेंट्रेटेड लिक्विड गेट सेपरेट आउट एट द बॉटम ऑफ इवेपोरेटर बाय यूजिंग साइक्लोन सेपरेटर। तो ये इसका एक पूरा प्रिंसिपल है जिसके ऊपर फॉलिंग फिल्म इवेपोरेटर वर्क करता है। नाउ उसका वर्किंग क्या है, स्टेप बाय स्टेप अब हम वर्किंग देखेंगे। तो पहले हमें क्या करना है, फीड इंट्रोड्यूस्ड करना है एट द टॉप ऑफ इवेपोरेटर, उसके टॉप में हम फीड इंट्रोड्यूस्ड करेंगे। देन अलो टू डिस्ट्रीब्यूट फीड इवनली थ्रू आउट द इवेपोरेटर। ये फीड को हमें अलाउ करना है फॉर द यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन, और जब उसका यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन होगा तब ये फीड फॉर्म करेगा एक फिल्म फॉर्मेशन होगा ऑन द वॉल्स ऑफ ट्यूब। ट्यूब के वॉल्स पे फिल्म फॉर्मेशन होगा एंड दैट फिल्म रन डाउनवर्ड। ये जो फिल्म है ये डाउनवर्ड साइड में रन होगी। एंड एट द सेम टाइम वी इंट्रोड्यूस्ड स्टीम फ्रॉम द स्टीम इनलेट, स्टीम विच इज़ यूज्ड एज अ हीटिंग मीडिया इन दिस इवेपोरेटर। यहाँ पे हम स्टीम को एज अ हीटिंग मीडिया यूज़ करने वाले हैं। तो स्टीम ट्रांसफर हीट टूवर्ड्स द लिक्विड, स्टीम अपनी हीट लिक्विड को ट्रांसफर करेगी थ्रू कंडक्शन एंड कन्वेक्शन मैकेनिज्म। सो दीज आर द थ्री मैकेनिज्म्स, देर आर थ्री मैकेनिज्म्स ऑफ हीट ट्रांसफर, कंडक्शन, कन्वेक्शन एंड रेडिएशन। सो व्हेन ट्रांसफर ऑफ हीट इज टेक्स प्लेस फ्रॉम सॉलिड टू लिक्विड दैट मैकेनिज्म इज कॉल्ड एज अ कंडक्शन। एंड व्हेन द ट्रांसफर ऑफ हीट इज टेक्स प्लेस बिटवीन द सेम फ्लूइड्स, मीन्स फ्रॉम लिक्विड टू लिक्विड, फ्रॉम गैस टू गैस, इन दैट कंडीशन दैट मैकेनिज्म इज कॉल्ड एज अ कन्वेक्शन। एंड व्हेन देयर इज अ ट्रांसफर ऑफ हीट बाय यूजिंग रेडिएशन, रेडिएशन फॉर एग्जाम्पल सनलाइट, सो देर इज अ ट्रांसफर ऑफ हीट फ्रॉम सन टू द अर्थ, सो दैट टाइप ऑफ हीट मैकेनिज्म इज कॉल्ड एज अ रेडिएशन। एंड इन दिस फॉलिंग फिल्म इवेपोरेटर देर इज अ ट्रांसफर ऑफ हीट फ्रॉम स्टीम टू द लिक्विड बाय यूजिंग कंडक्शन थ्रू द वॉल्स ऑफ ट्यूब्स एंड थ्रू कन्वेक्शन बाय द स्टीम टू द लिक्विड। सो ये दोनों मैकेनिज्म्स के ऊपर यहाँ पे हीट ट्रांसफर होगी। एंड व्हेन दिस हीट इज टोटली एब्जॉर्ब बाय द लिक्विड विच इज प्रेजेंट इन द ट्यूब्स दैट लिक्विड स्टार्ट टू बॉइल, द टेम्परेचर ऑफ लिक्विड स्टार्ट्स टू इंक्रीज। ओके एंड देन देर इज अ फॉर्मेशन ऑफ वेपर्स एंड दिस वेपर्स आर रन टूवर्ड्स द डाउनवर्ड, डाउनवर्ड साइड, बॉटम साइड में ये जो वेपर्स एंड कॉन्सेंट्रेटेड लिक्विड है ये रन होगा। एंड ड्यूरिंग दिस जर्नी ऑफ फीड टॉप से लेके बॉटम तक ये जो जर्नी है, इस जर्नी में लिक्विड कॉन्सेंट्रेट होगा। एंड एट द बॉटम देर इज़ अ वन साइक्लोन सेपरेटर एंड दिस साइक्लोन सेपरेटर सेपरेट द वेपर्स फ्रॉम कॉन्सेंट्रेटेड प्रोडक्ट। एंड एट द लास्ट हम यहाँ से हमारा कॉन्सेंट्रेटेड प्रोडक्ट कलेक्ट करेंगे।
ठीक है, तो ये है इसकी ओवरऑल वर्किंग और जर्नी ऑफ फीड टू द प्रोडक्ट थ्रू दिस एवेपोरेटर। नाउ एडवांटेजेस, इस एवेपोरेटर के बहुत सारे एडवांटेजेस है। इसमें से फर्स्ट एडवांटेज है, इट गिव्स बेस्ट प्रोडक्ट क्वालिटी। जो प्रोडक्ट यहाँ से हम कलेक्ट करने वाले हैं, दैट प्रोडक्ट हैविंग बेस्ट क्वालिटी। देन सेकेंड, दिस एवेपोरेटर हैव हाई एनर्जी एफिशिएंसी। देन सिंपल प्रोसेस कंट्रोल, अभी हमने प्रिंसिपल भी देखा, वर्किंग भी देखा, देर इज नो कॉम्प्लिकेशंस, प्रोसेस इज वेरी सिंपल। फ्लेक्सिबल ऑपरेशन, ऑल ऑपरेशन इज फ्लेक्सिबल, मीन्स वी कैन मैनेज ऑल द थिंग्स ड्यूरिंग द प्रोसेस। आइडियल फॉर हीट सेंसिटिव मटेरियल्स, जो भी हीट सेंसिटिव मटेरियल है, थर्मोलेबाइल कंपोनेंट्स है, उसके लिए ये आइडियल है, हम यूज कर सकते हैं। देन इट इज़ यूजफुल फॉर क्लियर फोमिंग एंड करोजिव सॉल्यूशंस एंड हैविंग हाई इवेपोरेशन रेशो। इसका जो इवेपोरेशन रेशो है ये हाई है। नाउ डिसएडवांटेजेस, फर्स्ट डिसएडवांटेजेस कॉम्प्लिकेटेड डिज़ाइन, मैंने आपको पहले ही बोला है, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में जो इक्विपमेंट्स यूज होते हैं, जिनके एडवांटेजेस है, उनके कुछ ना कुछ तो डिसएडवांटेज है, और इन डिसएडवांटेजेस को ओवरकम करके नेक्स्ट इक्विपमेंट यूज़ किया जाता है अकॉर्डिंग टू अवर नीड। ठीक है, इसकी जो डिज़ाइन है ये कॉम्प्लिकेटेड है। सेकंड, अनइवन हीट डिस्ट्रीब्यूशन इन सम केसेस, अगर हमने ध्यान नहीं दिया तो हीट डिस्ट्रीब्यूशन भी अनइवन हो सकता है। देन नॉट सुटेबल फॉर हाईली फॉलिंग प्रोडक्ट्स, नॉट यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लिक्विड, जबकि हमने डिज़ाइन ऐसा बनाया है कि यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, बट इन सम केसेस इट इज़ नॉट पॉसिबल। नॉट सुटेबल फॉर स्केलिंग एंड साल्टिंग लिक्विड, जो लिक्विड में स्केलिंग की एबिलिटी है, साल्टिंग की एबिलिटी है, ऐसे लिक्विड्स के लिए ये सुटेबल नहीं है। देन लिक्विड विच इज suspension, it is not suitable for the suspensions. So these are the disadvantages of falling film evaporator. Now applications. So the first application, it is useful for heat sensitive product. मैंने पहले ही आपको बोला था कि ये heat sensitive product के लिए use किया जाता है. Then it is used in food processing industries, in paper industries, pharmaceutical industries, and for the separation of volatile and non-volatile materials by using deep vacuum. So ये इसके important applications है। अभी सबसे important चीज़, इस topic पे exam पे क्या questions आते हैं और हमें ये कैसे लिखने हैं। तो पहला question, जो कि 5 मार्क्स के लिए भी हो सकता है और 10 मार्क्स के लिए भी हो सकता है, दैट इज़ राइट प्रिंसिपल वर्किंग एंड कंस्ट्रक्शन ऑफ फॉलिंग फिल्म एवेपोरेटर। यहाँ पे हमें कंस्ट्रक्शन लिखना है विद डायग्राम, देन प्रिंसिपल एक्सप्लेन कर, प्रिंसिपल देना है एंड वर्किंग को एक्सप्लेन करना है। देन व्हाट इज़ द प्रिंसिपल ऑफ फॉलिंग फिल्म एवेपोरेटर, ये 2 मार्क का क्वेश्चन आएगा। अगर डायग्राम ड्रॉ करने को बोली है तो ये 5 मार्क्स का भी हो सकता है। देन ड्रॉ अ नीट लेबल डायग्राम ऑफ फॉलिंग फिल्म एवेपोरेटर, यहाँ पे डायग्राम जो है वो आपको लर्न करनी है और वैसे की वैसे वहाँ पे ड्रॉ करनी है। देन गिव एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ फॉलिंग फिल्म एवेपोरेटर, एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस पे भी क्वेश्चन आते रहते हैं, तो आपको ये सब टॉपिक अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस भी प्रिपेयर करने हैं। और एक चीज़ मैं आपको आज बताना चाहती हूँ, इन फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग एनी इक्विपमेंट, कौन सा भी इक्विपमेंट आप लो, ड्राइंग से लो, इवेपोरेशन से लो, डिस्टिलेशन से लो, या फिर साइज रिडक्शन से लो, साइज सेपरेशन से लो, कोई भी इक्विपमेंट अगर आपको प्रिपेयर करना है फॉर एग्ज़ाम, तो सबसे पहले आपको उसकी डायग्राम प्रिपेयर करनी होगी। अगर आपने डायग्राम प्रिपेयर कर ली तो फिर आपको प्रिंसिपल भी लिखने आएगा, वर्किंग भी और कंस्ट्रक्शन भी आप इजीली लिख सकते हो। तो ये आप टिप समझ के ध्यान में रख लीजिए कि आपको डायग्राम बहुत अच्छे से प्रिपेयर करनी है।
ठीक है। नाउ थैंक यू वेरी मच टू वॉच दिस वीडियो एंड प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल एंड शेयर इट टू योर फ्रेंड्स। थैंक यू।